जो अपमान सह लेता है वो सबसे बड़ा विजेता होता है। मेरी ये 3 बात ध्यान से सुनो। नंबर 1, जिसका मन मजबूत होता है वही इंसल्ट को सीख में बदलता है। दुनिया चाहे जितना बोले वो बस और मजबूत बनता जाता है। नंबर 2, जो आदमी गुस्से में जवाब नहीं देता वो अपने भविष्य को बचा लेता है, क्योंकि चाणक्य कहते हैं गुस्सा हमेशा बुद्धि को कमजोर करता है। नंबर 3, अपमान सहकर भी जो आगे बढ़ता है किस्मत खुद उसके कदमों में झुक जाती है। ऐसे